हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा CP प्लस का अगर आपके पास DVR और CCTV है तो एक साउंड बीप आ रहा होगा और आपका बार बार हार्ड डिस्क का एरर का ये सिम अलार्म होता है। ठीक है, तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे लॉगिन करके दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है। हार्ड डिस्क सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं नो डिस्क और यहाँ पे एरर आ रहा है स्टेटस में। ठीक है, तो ये साउंड देख सकते हैं। मैं साउंड सुनाता हूँ आपको, क्या अलार्म आ रहा है ये। तो ये बीप बीप का आवाज़ है। इसका मतलब ये है कि हमारा हार्ड डिस्क ख़राब हो चुका है, तो हमें इसे रिप्लेस करना होगा। इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, जब तक आप हार्ड डिस्क को चेंज नहीं करेंगे आपका ये ठीक नहीं होगा। तो सबसे पहले इसे डिस्कनेक्ट करते हैं, सारे केबल्स को निकालते हैं और इसका हार्ड डिस्क को हम रिप्लेस करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पावर सोर्स को निकाल दिया, ईथरनेट केबल को निकाल दिया और कैमरे के सारे केबल्स को भी मैं निकाल देता हूँ। ठीक है, ये निकल चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रंट में 2 स्क्रू हमें ये निकालने होंगे पीछे साइड में, और बैक साइड में और साइड बाय साइड भी एक एक स्क्रू है। एक इस साइड है और एक इस साइड है, तो 4 स्क्रू हैं टोटल। तो सभी चारों स्क्रू को हमें निकालने होंगे। तो मैं निकालता हूँ एक एक करके। तो देख सकते हैं हार्ड डिस्क ये हमारा निकल चुका है यहाँ पे। तो 4 स्क्रू हैं इसके चारों स्क्रू निकाल के और हार्ड डिस्क को भी मैं अलग कर देता हूँ। तो ये हार्ड डिस्क हमारा ख़राब हो चुका है। ये दूसरा मैं छोटा लैपटॉप का हार्ड डिस्क था मेरे पास, ये मैंने पावर का केबल लगा दिया इसमें, और ये रहा डेटा का केबल, दोनों मैंने लगा दिया इसे, और इसे मैं स्क्रू लगा देता हूँ इस पर। तो ये छोटा हार्ड डिस्क है तो इसके होल मैच नहीं करेंगे उसमें, तो अगर एक स्क्रू भी अगर हमारा लग जाता है तो काफ़ी है वो। तो कोशिश करते हैं इसे लगाने की। तो ये लग चुका है, एक स्क्रू काफ़ी है। तो ये लग चुका है हमारा। अब इसका कवर को हम क्लोज़ करते हैं। तो क्लोज़ करने के बाद सारे स्क्रू हमें वैसे ही लगा देने हैं जैसे हमने खोले थे इसे। तो देख सकते हैं लास्ट स्क्रू मैं इसे लगा रहा हूँ, बाकी 3 मैं पहले ही लगा चुका हूँ। तो अब लगाने के बाद मैं सभी चीज़ें मैं केबल वेबल लगाने के बाद आपको दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं मैंने लगा दिया। अब साउंड का बीप जो भी है, अलार्म वगैरह नहीं आ रहा साउंड, और मैं इसमें आईडी पासवर्ड डाल के मैं लॉगिन करता हूँ। और देख सकते हैं हमारा हार्ड डिस्क का जो सेटिंग है वो भी मैं दिखा देता हूँ। किसी तरह का कोई एरर नहीं है और ये हमारा बिल्कुल प्रॉपर काम कर रहा है। हमारा DVR अलार्म भी नहीं साउंड कर रहा। देख सकते हैं बहुत आसानी से हमने रिप्लेस कर लिया और ये हमारा प्रॉपर चल रहा है। तो जो भी बीप का साउंड आता है इसका कोई मतलब सॉल्यूशन नहीं है, जब तक आप हार्ड डिस्क को चेंज नहीं करेंगे आपका ये काम नहीं करेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड बाय।